उसमें ये जो तमिलनाडु वाला है कोल्ड ड्रिप सिरप, इसी में पॉजिटिव रिपोर्ट आई है और बाकी 5 स्टैंडर्ड क्वालिटी के पाए गए हैं। टोटल सर अभी कितने और बचे हैं रिजल्ट आना और कब तक आने के लिए? कुल 13 लिए गए थे, तो आज उम्मीद है कि हम अधिकतम कर लेंगे। आज शाम तक अधिकतम की रिपोर्ट हम कलेक्ट कर लेंगे। सर अभी तक फाइंडिंग्स और इन्वेस्टिगेशन की अगर हम बात करें तो जो बच्चों की डेथ हुई है, क्या वो कोल्ड ड्रिप सिरप वाले भी बच्चे हैं जिन्होंने कंज्यूम करा हो? जांच में सर कुछ क्या सामने आया है? जांच पुलिस में भी प्रकरण दर्ज कराया गया है। जांच एजेंसियां जांच कर रही हैं। कोल्ड ड्रिप हमारा काम कोल्ड ड्रिप सिरप को बैन करना, वो हमने कर दिया है और उसका जहां भी स्टॉक मिल रहा है उसको सीज कर दिया गया है। अब कहीं ये स्टॉक कहीं अब है नहीं। जो सेल हो चुका है उसको हम घर घर जाके उसको भी सीज कर रहे हैं। तो अभी सर जिसको आरोपी बनाया गया है, जो इनके कंपनी को कोई कंपनी की तरफ से कोई कम्युनिकेशन आया है, क्योंकि तो लंबे समय से सर यहाँ सप्लाई चल रही थी मध्य प्रदेश में? कंपनी पे एफआईआर दर्ज हो गई है। अब पुलिस अपना इन्वेस्टिगेशन कर रही है। तमिलनाडु सरकार द्वारा जो एक्शन लेना था उन्होंने ले लिया है। हमारे स्तर से उनका जो प्रोडक्ट था उसको कम्प्लीटली बैन कर दिया गया है। जो भी स्टॉक था उसको सीज कर दिया गया है। अभी सर और कितने बच्चे सर, अगर जिसकी इन्वेस्टिगेशन जारी है सर, बहुत सारे बच्चों का ऐसे रिपोर्ट थी कि बच्चों को सिर्फ प्रिस्क्राइब करी गई थी, कुछ बच्चे अभी भी एडमिट हैं, उनके हेल्थ कंडीशन की क्या स्थिति है सर, और क्या वहाँ उस रीजन में बाकी बच्चों का स्क्रीनिंग कराया जाएगा? ये जो पर्टिकुलर सिरप है, ये हम लोगों ने मेडिकल स्टोर से सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट की है और जहाँ जहाँ उसका ट्रायल मिल रहा है कंजम्पशन का, वो हमारी अलग से अन्य जिलों से ड्रग इंस्पेक्टर्स की टीम बुला के उनको घर घर भेजा जा रहा है और वो वहाँ उसको सीजर कर रहे हैं और साथ साथ उसमें जो एडवाइजरी है वो कर रहे हैं। बाकी जो बच्चे एडमिट हैं सर, उनकी हेल्थ रिपोर्ट आई है, क्या क्या कंडीशन है? वो उनका इलाज चल रहा है और उसके लिए चीफ मेडिकल अफसर और अन्य एजेंसियां लगातार विजिलेंट हैं और वो उनका इलाज प्रॉपरली करा रहे हैं। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।